السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بعد الجود والكرم وآله وبارك وسلم. حضرات گرامی، آج انشاءاللہ عز و جل لاسٹ ویک جو ہم نے شہدائے احد کے حوالے سے گفتگو کی تھی، آج ہم اس کا اختتامیہ بیان کریں گے. جو لاسٹ اسپیچ تھی سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور شہدائے احد کے حوالے سے، آج انشاءاللہ اس کا ایک کنکلوژن بیان کیا جائے گا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے شہدائے احد کے مرتبے کو بہت ہی بلند رکھا ہے، اور ان میں سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام و مرتبہ نہایت ہی بلند، ارفع و اعلیٰ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا، کل قیامت کے دن جو لوگ اللہ سبحانہ و تعالی کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر کے شفاعت کریں گے اور لوگوں کے لیے سفارشیں کریں گے، امیر حمزہ ان شفاعت کرنے والوں لوگوں کے سردار ہوں گے، وہ لیڈر ہوں گے اور اللہ سبحانہ و تعالی کی بارگاہ میں لوگوں کے لیے سفارشیں کریں گے اور شفاعت کریں گے. اور جس طرح اللہ سبحانہ و تعالی کی بارگاہ میں دعا کی جاتی ہے اور وسیلہ پیش کیا جاتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ سے بھی کچھ لینا ہو، حاصل کرنا ہو، کوئی بات منوانی ہو، تو جب حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا وسیلہ پیش کر کے اور آپ کے حوالے سے حضور علیہ الصلاۃ والسلام سے جو کچھ بھی مانگا جائے، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ضرور عطا فرماتے ہیں. ایسے ہی جب آپ کے چچا حضرت سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کے وسیلے سے اور آپ کا حوالہ اور واسطہ دے کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے مانگا جائے، سوال کیا جائے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کبھی انکار نہیں فرماتے ہیں، کبھی اس کا سوال رد نہیں فرماتے ہیں. حضور علیہ الصلاۃ والسلام ضرور عنایت فرماتے ہیں اور ضرور عطا کرتے ہیں. سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کو امیر طیبہ کہتے ہیں، یعنی طیبہ کے والی، طیبہ کی نگرانی کرنے والے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جب مسلمان ہجرت کر کے گئے، اس وقت بھی اور آج بھی جب بھی کوئی مدینہ میں حاضر ہوتا ہے اور مدینہ میں داخل ہوتا ہے، تو وہ امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اجازت اور پرمیشن کے بغیر اس زمانے میں بھی نہیں داخل ہوتا تھا، اور آج کے دور میں بھی حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اجازت اور پرمیشن کے بغیر مدینہ منورہ میں داخل نہیں ہوتا ہے. اس وجہ سے حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیر طیبہ کہتے ہیں. حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شکار کے بہت ہی شوقین تھے، آپ ہنٹنگ کے لیے جایا کرتے تھے، یہ آپ کی عادت تھی. اور جب بھی آپ شکار کر کے واپس لوٹتے ہیں، تو جب کعبے کے پاس سے گزرتے ہیں، تو وہاں جو قریش کے سردار بیٹھے ہوتے، ان سے علیک سلیک ہوتا، ان سے باتیں ہوتی، گفتگو کرتے، پھر اپنے گھر کو واپس جاتے. ایک دن جب آپ شکار سے واپس آئیں اور اپنے گھر جا رہے تھے، تو صفا پہاڑی پر جب آپ پہنچے، تو وہاں ایک شخص کا گھر تھا جن کا نام تھا عبداللہ ابن جدعان. جب عبداللہ ابن جدعان کے گھر کے پاس پہنچے، تو عبداللہ ابن جدعان کی ایک لونڈی تھی، خادمہ تھی، اس نے کہا، یا ابا امارا لو رأیت ما لقی ابن اخیک اليوم من ابی الحکم عانفا
ए अबू अमारा अमीर हमज़ा, काश आपको मालूम होता कि आज अबू जहल ने आपके भतीजे को मोहम्मद को सल्लल्लाहु ताला वसल्लम कैसी तकलीफ़ पहुंचाई है, कैसा दुख दिया है, कितना सताया है, काश आपको मालूम होता। और उसने इतना सताया, इतनी नाज़ेबा बातें की और नामुनासिब बातें की, यहाँ तक कि उसने एक पत्थर उठा करके आपके भतीजे को ज़ख्मी कर दिया। ये सब कुछ करने के बाद भी आपके भतीजे ने मोहम्मद ने कोई जवाब ना दिया, कोई बात ना की, कोई उसका जवाब ना दिया, झगड़ा ना की, लड़ाई ना की, बल्कि खामोशी के साथ चले गए। जब हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने यह बात सुनी तो उनको गैरत आई। और गैरत यह है कि जब कोई गलत करे और उस गलत पर किसी को गुस्सा आए और अपने असल की हिफाजत के लिए, किसी की इज्जत की हिफाजत के लिए, अपनी इज्जत की हिफाजत के लिए जब कोई बंदा सामने से मुकाबला करे और सामने से लड़ने के लिए आए तो इसको गैरत कहते हैं। जब सामने से आकर के इस बात पर जवाब दे कि उसकी इज्जत पर हमला किया गया है, उसके असल पर हमला किया गया है, तो इसको गैरत कहते हैं। और हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बहुत ही गैरत वाले थे, बहादुर शख्स थे, फ़ौरन जवाब देने के लिए चल पड़े। और उसी तरह जो कमान लटकाए हुए आप शिकार से वापस आए थे, वही कमान लिए हुए काबे के अंदर गए। काबे के अंदर गए तो देखा कि अबू जहल बैठा सरदारान कुरैश के दरमियान यही सब बातें कर रहा है कि आज मैंने मोहम्मद को अच्छा सबक सिखाया है, माज़ल्लाह रब्बिल आलमीन, आज मैंने अच्छा सबक सिखाया है, आज के बाद शायद वो जो है अपना काम रोक दें, अपनी तबलीग रोक दें, लोगों का बहकाना रोक दें। जब हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु काबे के अंदर दाखिल हुए तो डायरेक्ट आप अबू जहल के पास गए और अपनी कमान निकाली और कमान निकाल के उसके सर पर इतनी ज़ोर से कमान मारा, शज्जहू शज्जतन मुनकरा, उसका सर फट गया और उससे खून बहने लगा। तमाम कुरैश के सरदारों के दरमियान, उसके कबीले के लोग मौजूद थे, कबीले के लोगों के दरमियान हज़रत अमीर हमज़ा ने बग़ैर किसी खौफ के, बग़ैर किसी डर के अबू जहल पर हमला किया और उसका सर फाड़ करके रख दिया। तो जब भी कोई अल्लाह के रसूल की शान में गुस्ताखी करे, नाज़ेबा बातें कहे, तो अमीर हमज़ा की तरफ से दर्स है, ये सबक है कि उसका सर सलामत नहीं रहना चाहिए, उसका सर सलामत नहीं रहना चाहिए, क्योंकि उसने गुस्ताखी की है, हुजूर की शान में उसने बात की है, हुजूर की शान में उसने ज़ुबान दराज की है, नाज़ेबा बातें कही हैं, अब उसका सर सलामत ना रहना चाहिए। हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कि इस वाक़े से यह दर्स मिलता है। और जब आपने सर फाड़ दिया तो उसके कबीले के, जो कबीले बनी मखज़ूम के लोग थे, वो जमा हो गए अमीर हमज़ा को पकड़ने के लिए, खड़े हो गए। तो अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने शेर की तरह दहाड़ के कहा, अतश्तमिहु वाना अला दीनिही, तुम उनको नाज़ेबा बातें कहते हो, उन्हें गालियाँ देते हो, कान खोल करके सुनो, आज से हमज़ा भी उन्हीं के दीन पर है। वाकुल मा यकुल, और मैं भी वही कहता हूँ जो वो कहते हैं, मैं भी वही मानता हूँ जो वो मानते हैं, मैं भी उसी दीन पर हूँ जिस दिन पर वो हैं, जिस दिन की वो तबलीग करते हैं, जिस दिन की तरफ वो बुलाते हैं, मैं भी उसी अल्लाह की इबादत करता हूँ जिस अल्लाह की वो इबादत करते हैं। जब हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने यह बात कही तो लोगों के होश उड़ गए और साथ ही चैलेंज किया, फरुद्द ज़ालिका अलैया इन इस्तताता, अगर ताकत है तो सब मिल करके मुझे रोक करके दिखाओ, मैं इस्लाम की तरफ आता हूँ, मैं इस्लाम को कबूल करता हूँ, मैं अपने भतीजे की तरफ आता हूँ, उनकी हिमायत में, उनके फेवर में खड़ा होता हूँ, हिम्मत है तो मुझे रोक करके दिखाओ। जब उन्होंने ये बातें की तो कबीले बनी मखज़ूम, यानी जो अबू जहल के कबीले के लोग थे, उन्होंने कहा कि लगता है तुम बेदीन हो गए हो, तुमने बाप दादाओं के दीन को छोड़ दिया है, लग रहा तुम पर मोहम्मद का जादू चल पड़ा है, माज़ल्लाह रब्बिल आलमीन। तो हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, नहीं, मुझे अपने दीन से कोई नहीं रोक सकता है, मेरे सामने अल्लाह सुबहानहु व तआला ने हक को जाहिर फरमाया और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं और उनके दीन से सच्चा दुनिया में कोई दीन और मज़हब नहीं हो सकता है। जब हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस्लाम कबूल कर लिया और इस तरह से ऐलान किया तो ऐसा लगा कि तमाम सरदार उन पर टूट पड़ेंगे। लेकिन अबू जहल बड़ा होशियार आदमी था, उसको उस ज़माने में अबुल हिकम कहते थे, यानी बहुत ही हिकमतों वाला, बहुत ही अक्लमंद इंसान। वो तो इस्लाम ने और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक बार उसे अबू जहल कहा, यानी जाहिलों का बाप, सबसे बड़ा जाहिल, तो आज पूरी दुनिया में उसे इसी नाम से याद किया जाता है। उसका असल नाम क्या है? अमर बिन हिशाम नाम था। वो असल नाम भी लोग भूल गए जो उस ज़माने में जिस लक़ब से उसे याद किया जाता था अबुल हिकम,
वो लकब भी भूल गए और आज के दौर में उसे सिर्फ अबू जहल के नाम से याद किया जाता है। तो अबू जहल ने उनको रोक दिया। हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला ने वहाँ से लौटे और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए और उसके या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कहा, या इब्न अखीक, ऐ भतीजे आप खुश हो जाइए, मैंने आज आपका बदला ले लिया है, आज मैंने आपका बदला ले लिया है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि चचा जान, मैं इस बात से खुश ना होऊंगा कि आपने मेरा बदला लिया है, मैं उस वक्त खुश होऊंगा जब आप अपना सर, अपनी पेशानी अल्लाह सुबहानहु व तआला की बारगाह मेरे साथ झुका दें, तब मुझे खुशी होगी। तो हज़रत अमीर हमज़ा ने कहा, मैं तो कुफ़ार के दरमियान चैलेंज करके आया था, लेकिन मैं आपके सामने अल्लाह सुबहानहु व तआला की बारगाह में अपना सर झुकाता हूँ और सच्चे दिल से इस्लाम को कबूल करता हूँ और आपके दीन में आता हूँ और कलमा पढ़ करके मुसलमान होता हूँ। और जनाब अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने कलमा पढ़ा, उस वक्त मुसलमान हो गए। आप 39वें इंसान थे जिन्होंने इस्लाम कबूल किया, 39। और आपके 3 दिन के बाद अमीर हज़रत उमर इब्ने ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला ने इस्लाम कबूल किया। और उस वक्त अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दार अरकम में रहते थे। दार अरकम एक जगह थी जो सफ़ा पहाड़ी पर एक घर था हज़रत अरकम इब्ने अबी अरकम रज़ी अल्लाह ताला ने का। उसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों के साथ क़याम फरमाते, उसी में रहते और वहीं से दावत तबलीग का काम खामोशी के साथ हुआ करता था। जब आप उस घर में मौजूद थे तो एक दिन दरवाज़े पर दस्तक हुई। एक सहाबी उठे और उन्होंने दरवाज़े की दरार से, जो खाली जगह होती है, उससे झांक करके देखा कि कौन है जो दरवाज़ा खटखटा रहा है। दोनों ने देखा कि हज़रत उमर इब्ने ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तलवार लिए खड़े हैं। वो घबराए हुए पीछे हटे और हट करके अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला वसल्लम, उमर दरवाज़े पर तलवार लिए खड़े हैं। तो हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, फ़अज़न लहू, आने दो उसे, वइन कान जा युरीदु खैरन फबदल्लाहु लहू वइन कान जा युरीदु शर्रन फ़क़तल्लाहु बिसैफिही, उसे आने दो, दरवाज़ा खोल दो, अगर उसने खैर के इरादे से आया है, भलाई के इरादे से आया है, तो हम उसका इस्तकबाल करेंगे, उसे वेलकम कहेंगे, और अगर उसने कोई शर का इरादा रखा है, किसी बुराई का इरादा रखा है, तो फिर हम उसकी तलवार से उसकी गर्दन उड़ा देंगे, उसे कत्ल कर देंगे। जब हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सामने खड़े हुए, दरवाज़ा खोल दिया गया। उमर इब्न ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अंदर दाखिल होते हैं और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की रिदाए मुबारक को पकड़ लेते हैं, चिमट जाते हैं। अखज़ा हुज्जतहु, अखज़ा बिमजमई रिदाइही, ये मुअर्रिखीन के अल्फाज हैं कि उन्होंने चादर को पकड़ लिया। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मा जा बिका या इब्न अल ख़त्ताब, इब्न ख़त्ताब, ए ख़त्ताब के बेटे, किस इरादे से आए हो, कैसे आना हुआ है तुम्हारा, क्या इरादा है आज? तो हज़रत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे इरशाद फरमाया, फवल्लाहि मा अरा अन तन्तहिया हत्ता यन्ज़िलल्लाहु बिका क़ारियतन, खुदा की कसम मैं देखता हूँ कि अगर तुम अब भी बाज ना आए, अब भी कुफ्र को ना छोड़ा और इस्लाम के दामन में ना आए, तो अल्लाह सुबहानहु व तआला तुम पर अब अपना अज़ाब उतारने वाला है, अब तुम्हें सज़ा देने वाला है। तो उमर इब्ने ख़त्ताब ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, लिउमिना जिअतुका लिउमिना बिल्लाहि व बिरसूलिही व बिमा जाअ मिन इंदिल्लाह, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आया हूँ कि अपना सब कुछ आपके कदमों में कुर्बान कर दूँ और आप पर ईमान ले आऊँ और अल्लाह पर ईमान ले आऊँ और जो शरीयत और अहकाम अल्लाह सुबहानहु व तआला के पास से आप लेकर के आए हैं, मैं उन तमाम चीज़ों को तस्लीम कर दूँ, मैं इसलिए आया हूँ। तो जैसे उमर इब्ने ख़त्ताब ने इसका इकरार किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नारे तकबीर लगाई और जब अल्लाहु अकबर की आवाज़ सहाबा ने सुना जो दूसरे कमरों में मौजूद थे, तमाम लोग निकल करके आ गए और उस वक्त तमाम लोगों ने मिल करके अल्लाह सुबहानहु व तआला के नाम लिया और ऐसी तकबीर लगाई कि पूरे मक्का की गलियों में आवाज़ गूंज पड़ी। तो मक्का वालों ने कहा, आज मुसलमानों को क्या हो गया है, अपने घर से ऐसी आवाज़ें निकाल रहे हैं। तो जब ये बात हो गई तो हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, या रसूलल्लाह, अशहदु अन्नका सादिक सिद्क शहादा, मैं गवाही देता हूँ कि आप सबसे सच्चे हैं, आपकी हर बात सच्ची है। फज़हर या इब्न अखीक दीनका, अब आप अपना दीन जो है खुल करके अपने दीन की तबलीग कीजिए, खुल करके लोगों के सामने इस्लाम की बातें करें। और उसके बाद अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने एक बात कही, फवल्लाहि मा उहिब्बु अन्नली मा अगल्लतहु समा व अन्नी अला दीनी अल अव्वल, खुदा की कसम, इस आसमान के नीचे जितनी चीज़ें हैं, अगर सब कुछ इकट्ठा करके मेरे कदमों में रख दिया जाए, मैं फिर भी पलट करके अपने पहले दिन पर नहीं आने वाला हूँ। या रसूल अल्लाह, मैं इतना पक्का होकर के मुसलमान हुआ हूँ।
इतनी सख्ती के साथ इस्लाम पर कायम हों। तो अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उमर इब्ने ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हुज़ूर अलैहिस्सलाम को मशवरा दिया कि हम बाहर निकल करके अब खुल करके ओपनली अब इस्लाम की प्रीचिंग करेंगे, इस्लाम की दावत देंगे। और दो सफ़े बनाई गई, 40 मुसलमान हुए थे, दो सफ़े बनाई गई, एक सब के सामने हज़रत उमर इब्ने ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और एक सब के सामने हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। और फिर ये पूरा काफिला मक्का की गलियों में निकला और पहली बार खाने काबा के अंदर, मस्जिद हराम के अंदर इन तमाम लोगों ने बैठ करके अल्लाह सुबहानहु व तआला की इबादत की, खुले तौर पर की, और किसी काफिर की मजाल ना हुई, हिम्मत ना हुई कि आकर के मुसलमानों को रोक दे या टोक दे। और उसके बाद जब कुफार ने देखा कि अब हमारे सामने कोई रास्ता ना बचा है, कोई सबील ना छोड़ा इन्होंने, तो फिर उसके बाद वही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला वसल्लम को महसूर कर दिया शेब अबी तालिब में। तमाम लोगों ने मशवरा करने के बाद हुज़ूर अलैहिस्सलातु वसलाम को शेब अबी तालिब में महसूर किया और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला वसल्लम का 3 साल तक, 3 ईयर्स कम्प्लीटली बायकॉट किया गया आपका। किसी से कोई मिलना जुलना नहीं, किसी से बातें नहीं। बाहर के जो बिजनेसमैन आते हैं, सामान लेकर के आते हैं, वो अगर बेचना भी चाहते हैं तो मक्के के लोग उनको मना कर देते हैं कि तुम्हें अगर हमारा मार्केट यूज़ करना है, हमारी बाज़ार को इस्तेमाल करना है, तो तुम ये सामान जो है इन मुसलमानों को नहीं बेचोगे, माज़ल्ला कहते इन बेदिनों को नहीं बेचोगे। और 3 साल तक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम और ये पूरे मुसलमान और आपके ख़ानदान के लोग एक घाटी थी उसमें महसूर कर दिए गए, उसमें बायकॉट कर दिए गए और उसमें बिल्कुल महसूर रहे, बंद रहे, बाहर निकलने की इनकी इजाज़त ना थी। यहाँ तक कि हालात ये हो गए कि आप दरख्त की पत्तियाँ इस्तेमाल करते और वो खा करके कई कई दिन जो मुसलमानों ने निकाले हैं। इस तरह से इस्लाम हम तक पहुँचा है, ये सख्ती थी। लेकिन आप यकीन जाने उन 3 सालों में सबसे बड़ी बात यह है, किसी काफिर की हिम्मत ना हुई कि वो मुसलमानों पर हमला करके किसी मुसलमान को शहीद कर दे। उसकी वजह यह थी कि घाटी के दरवाजे पर हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकर्रर फरमा दिया था, कोई भी इस घाटी के अंदर नहीं आना चाहिए, कोई भी मुसलमान पर हमला और अटैक नहीं करना चाहिए, किसी के अंदर इतनी हिम्मत नहीं होनी चाहिए कि मुसलमानों पर आकर के हमला कर दे। उसकी वजह यह थी कि हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु घाटी के सामने खड़े होते थे तलवार लेकर के, कोई काफिर हिम्मत ना कर सका 3 सालों में कि मुसलमानों पर जाकर के अटैक कर दे या हमला कर दे। तो इमाम अहले सुन्नत ने कहा, उनके आगे व हमज़ा की जाबाजिया, उनके आगे व हमज़ा की जाबाजिया, शेर गुर्रा ने सतवत पे लाखों सलाम। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हज़रत अमीर हमज़ा इस तरह से डट करके खड़े होते कि किसी की हिम्मत ना होती, किसी की मजाल ना होती कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला कर दे या करके आपको तकलीफ़ पहुँचा दे। उसके बाद से तमाम कुफ्फार रुक गए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई तकलीफ़ नहीं पहुँचाई, किसी के अंदर ये हिम्मत नहीं हुई। हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस तरह से बहादुर थे। और जब हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत हुई, तो शहादत के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाराज़गी के आलम में फ़रमाया कि अगर अल्लाह सुबहानहु व ताला ने हमें गलबा दिया और किसी जगह हमें जीत हासिल हुई, तो एक रिवायत में अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि हम 30-30 कुफ्फार के चेहरों को बिगाड़ देंगे, और एक रिवायत में है कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि हम 70 लोगों को बदले के तौर पर उनके चेहरों को बिगाड़ देंगे और उनका मुसला करेंगे, उनके कान और नाक काटेंगे, उनको ख़त्म करेंगे। जब सहाबा ने यह बात सुनी तो सहाबा ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, अगर अल्लाह सुबहानहु व तआला ने हमें गलबा दिया तो हम ऐसा मुसला करेंगे, ऐसा उनका चेहरा बिगाड़ेंगे उनके कातिलीन की, उनके मक्तूलीन की जो कत्ल किए गए हैं, कि पूरे अरब में वैसा चेहरा किसी का ना बिगाड़ा गया होगा। जब यह गुस्सा, यह नाराज़गी जब अल्लाह सुबहानहु व तआला ने देखी, तो सूरह नहल की आखिरी आयत नाजिल फरमाई, वइन आक़बतुम फ़ाक़िबू बिमिस्लि मा उक़िबतुम बिह وَلَئِن صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِّلصَّابِرِينَ وَاصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ وَلَا تَكُ فِي ضَيْقٍ مِّمَّا يَمْكُرُونَ إِنَّ اللَّهَ مَعَ الَّذِينَ اتَّقَوْا وَالَّذِينَ هُمْ مُحْسِنُونَ جن لوگوں نے تمہیں تکلیف پہنچائی ہے، تمہارے لوگوں کو قتل کیا ہے اور تمہیں مصیبت میں ڈالا ہے، اگر تم ان سے بدلہ لینا چاہتے ہو اتنا ہی بدلہ لو جتنا انہوں نے تمہیں تکلیف پہنچائی ہے، اس سے زیادہ نہیں۔ ये इस मरहले में, इस मौके पर इस्लाम ने जो दर्स दिया, जो सिखाया कि अगर किसी ने तुम्हें तकलीफ़ पहुंचा दिया है, किसी ने जुर्म की है, किसी ने गलती की है, तुम्हारे लोगों को कत्ल कर दिया है, तो उससे उतना ही बदला लेना है जितना उसने तुम्हारे साथ तुम्हें तकलीफ़ पहुंचाई है, जितना उसने तुम्हारा नुकसान किया, उससे ज़्यादा बढ़ करके तुम्हें उसका नुकसान नहीं पहुँचाना है, उससे ज़्यादा बढ़ करके तुम्हें उससे तकलीफ़ नहीं पहुँचानी है। और अल्लाह सुबहानहु व तआला ने इरशाद फरमाया कि अगर तुम सब्र कर लो
तो ये सब्र करना तुम्हारे लिए ज़्यादा बेहतर है। और अपने हबीब से ख़ास तौर से इरशाद फरमाया, वस्बिर वमा सब्रुका इल्ला बिल्लाह। हबीब आप सब्र कर लें, और आपका सब्र करना अल्लाह की तौफीक से ही है। और जो काफिरों ने फरेब किया है, जो धोखा दिया है, आप अपना दिल छोटा ना करें। इन्नल्लाह मअल्लज़ीना तक़ौ, बेशक अल्लाह मुत्तकीन के साथ हैं, अल्लाह से डरने वालों के साथ हैं, तकवा वालों के साथ हैं, और नेक लोगों के साथ हैं, नेकी करने वालों के साथ हैं। जब अल्लाह सुबहानहु व तआला ने यह बात इरशाद फरमाई, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने सब्र कर लिया, मुझे कोई बदला नहीं चाहिए। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्र कर लिया। इस सब्र का फ़ायदा क्या हुआ, सिर्फ दो मिनट में आपको बताऊँ। इस सब्र का फ़ायदा ये हुआ कि जंग उहुद, जो मुसलमान उस जंग में शिकस्त खा गए थे और उनके बहुत से लोग शहीद हुए, और जिन लोगों ने इस जंग में सबसे ज़्यादा नुकसान पहुँचाया वह खालिद बिन वलीद थे, अबू सुफियान थे, हिंदा बिनते उतबा थी, और जुबैर इब्न मुतीम थे, वाशी बिन हर्ब थे। ये तमाम लोग चंद सालों के अंदर अंदर सभी लोगों को अल्लाह सुबहानहु व तआला ने उठा करके इस्लाम के दामन में डाल दिया। इन सब लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया। ये सब लोग ऐसे इस्लाम कबूल किए कि आप यकीन जाने, जितना इन्होंने इस्लाम को नुकसान पहुँचाया था, इससे ज़्यादा इनके ज़रिए से अल्लाह सुबहानहु व तआला ने इस्लाम का फ़ायदा पहुँचाया, इससे ज़्यादा इस्लाम का फ़ायदा पहुँचाया। वाशी बिन हर्ब, जिसने अमीर हमज़ा रदी अल्लाह तआला अन्हु को कत्ल किया था, वाशी बिन हर्ब ने खुद, उनका बयान है कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे बेहतर इंसान को कत्ल किया, अमीर हमज़ा को। और उसके बाद हुजूर अलैहिस्सलाम की विसाल के बाद मुसैलमा कज़्ज़ाब, जिसने सबसे पहले रसूल होने का दावा किया, नबी होने का दावा किया, वाशी बिन हर्ब कहते हैं, मैंने रसूलुल्लाह के बाद, यानी उनके विसाल के बाद, दुनिया का सबसे बुरा जो इंसान था उसको भी मैंने अपने हाथों से कत्ल किया। तो अल्लाह सुबहानहु व तआला इन लोगों के ज़रिए ऐसे इस्लाम को फ़ायदा भी पहुँचाया। तो कभी कभी जब हम पे तकलीफ़ें आती हैं, मुसीबतें आती हैं, तो हम घबराए नहीं, उस पर सब्र कर लें। अल्लाह सुबहानहु व तआला सब्र का अज्र कभी भी ज़ाया नहीं फरमाता है, उसका इतना बेहतरीन अज्र अता फरमाता है कि आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं। शायद ताखिर हो जाए, देर हो जाए, लेकिन अल्लाह सुबहानहु व तआला की बारगाह से हमेशा इस सब्र का बेहतरीन अज्र अता फरमाया जाता है। अल्लाह सुबहानहु व तआला हम सबको अपनी मुसीबतों पर सब्र करने की तौफीक अता फरमाए, अपने असलाफ के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए, और जो गैरत और हमीयत, जो बहादुरी अल्लाह सुबहानहु व तआला ने सहाबा इकराम को अता फरमाया, उनका हमें बेहतरीन हिस्सा अता फरमाए। जिन लोगों ने चार एकात नमाज़ सुन्नत अदा नहीं की है, वह खड़े होकर के चार एकात नमाज़।